अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत होंगे। आपको मेरे चैनल ज़ुल्फ़िकार व्लॉग्स में खुशामदीद। हमारी एक और ट्रांसफ़र आ गई थी, इन्होंने अचानक बताया तो फिर हमने सारा सामान पैक किया। पैक करने के बाद सुबह हो गई, सुबह नहा धो के तैयार हुए क्योंकि उन्होंने रात को बताया था अचानक आकर। तो फिर अचानक हमने पैकिंग वगैरह शुरू की और ये बाहर गाड़ी आ गई थी तो गाड़ी में हमने सामान रखा और फिर बस की तरफ हम जा रहे थे क्योंकि कैंप के बाहर बस आ गई थी हमें लेने जाने के लिए। तो गाड़ी में हमने सारा सामान रखा। अपना सामान रखने के बाद बस में जाकर हम बैठ गए। हम जिधर अब आगे हमारी ट्रांसफ़र हुई थी इधर रियाज से हाइल के लिए, हाइल जा रहे थे हम। तो फिर बस चलने का इंतज़ार करने वाले थे कि कोई ड्राइवर आए तो बस चलाए। तो फिर हमारा सफ़र शुरू हो गया। फिर थोड़ी देर नींद पूरी की। नींद पूरी करने के बाद फिर होटल में रुके थोड़ी देर के लिए, खाने पीने के लिए। सऊदी फिर आए थे तो इन्होंने बहुत अप्रिशिएट किया हमें दोबारा से। आपने इन्हें व्लॉग्स में अक्सर देखते होंगे, सऊदी अरब में ये होते हैं, ये सऊदी हैं बहुत अच्छे। सब दोस्तों से ये मिले और अप्रिशिएट किया हमें। भाई हमारी ट्रांसफ़र हो गई है हाइल, सही है। रात को भाई ने बोला है कि हम आपको खाना खिलाएंगे। माशाल्लाह बहुत ही अच्छे हमारे भाई हैं। क्या यार खाने का क्या करना है, खाना खाना है तो क्या सीन है क्या बात है यार। रोटी तो खवानी है भाई, तो खवानी है असल खवानी मैं कोई मुदीर ना भाईजान जवान है जवान है सवा सवा तरतीब मनो ओए खुदा ने बंदे पाकिस्तान तो थे आगे भी यही हाल ने कोई उथे भी गंजा इथे भी गंजा। चलो चलो ना चलो ये तो बाहर ही है। चलो सोचने क्या कर रहे हैं, चलो सोचते नहीं हो भाईजान जरा दिल है कोई चीज खाओ खुल के खाओ, कोई मतलब भाई रोटी खवाती। चलो चंगी गाल, चलो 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 पहुंच के फिर गाल। होटल में हम पहुंच चुके थे तो खाने का आर्डर हमने दे दिया था। हम वेट कर रहे थे कि खाना आए तो खाना खा के फिर आगे जाके बस में बैठ के सफ़र शुरू करें। तो इतनी देर में खाना भी आ गया था तो हमने खाना खाया, अल्लाह का शुक्र अदा किया और वापस फिर बस में बैठने के लिए हम बाहर चले गए। थोड़ी देर बाहर रुके, उसके बाद फिर बस में हम बैठ गए और सफ़र फिर से शुरू हो गया। दोस्तों क्या हुआ है बताओ, आपने मुंह से ही बताओ। ओए क्या हुआ है फरहान, क्या हुआ है यार, खुद ही बता दो क्या हुआ है। सबसे पहले ये बताओ हम कहाँ पहुँच गए हैं। आइल पहुँच गए, फिर क्या हुआ है। पीछे बुला रहे हैं वापस। हम तो देख रहे हैं कि आगे जाके एंजॉय यार प्रैंक हो गया बहुत ज़्यादा यार। चलो ने बोला है कि स्टेडियम आपको बगैर मुकम्मल नहीं हो सकता है, वापस आ जाए। सब काम वाले बच्चे हैं। मजबूरी है वो गाली नहीं दे सकता, यार। चलो अल्लाह रहम करेगा यार। चलो खैर है, बर्दाश्त करो अब यार। फिर हम दोबारा गाड़ी में बैठ गए तो बहुत ही बुरा हुआ आज हमारे साथ क्योंकि हम इधर पहुंच आए थे 6-7 घंटे का सफ़र करके। इधर से पता चला कि तशीरा नहीं बना और वापसी आपने जाना है। तो वापसी फिर हम कैंप की तरफ जा रहे थे जिधर से हम आए थे रियाज। हाइल पहुंच के हम दोबारा रियाज के सफ़र में निकल गए तो काफ़ी देर हो गई थी। तो फिर शफीक रोटी खोल गई है, खाओ भाईजान। आप बताएं आपको मौसम कैसा लग रहा है, कैसे एंजॉयमेंट कर रहे हैं। बारिश हो रही है, बारिश के बारे में बताओ यार क्या सीन है। बहुत एंजॉय कर रहे हैं, सही है।
ट्रिप को एंजॉय किया। बिलादत ने हमें ट्रांसफ़र नहीं किया, उन्होंने भेजा है कि जाओ घूमो फिरो, सही है। उन्होंने भेजा है टूर पे, बेचारा परेशान था यार सऊदीया आए हम टूर के लिए। सऊदी हम घूमने फिरने आए हैं। अभी बारिश हुई है, बच्चों का थोड़ा खाना कैसा लगा है इस होटल के बारे में बताएं। खाना के बारे में अभी आए हैं, दिन को खाना खाया है इधर, तो अभी रात को फिर इधर ही खाना लिखा हुआ था नसीब में, अभी फिर इधर आ गया। बारिश हो रही है माशाल्लाह, बहुत अच्छा मौसम है। जो हमारा ड्राइवर है ना, जो हमारा ड्राइवर है वो मुख माफी है, उसका दिमाग नहीं है, बच्चे को सुसु आया बोला रोक रोक के बहुत मुश्किल है। हमने बोला चलो चलो फिर गाड़ी में जाते हैं। चलो यार ये हम बस की तरफ अब जा रहे हैं। चलो तो काफ़ी देर हो गई थी, फिर दोबारा हम सफ़र कर रहे क्योंकि हमें 16 घंटे का सफ़र पड़ गया था आने जाने का। तो फाइनली हम फिर कैंप में पहुंच गए थे, तो बहुत थके हुए भी थे। तो बस से हम फिर उतर के फिर अपना अपना सामान हमने देखा जो उतारना था, फिर अपना अपना हमने सामान उतारा। असल में मेरा मोबाइल जो है वो बंद होने वाला था, तो आगे की जो वीडियो फिर मैं बना नहीं सका। तो थके भी बहुत थे, जाके रूम में फिर हम सो गए। हाँ गाइस, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आपने वीडियो देखी होगी, तो बहुत बड़ा प्रैंक हो गया था क्योंकि हम यहाँ से निकले थे सुबह 10:30 बजे, तो वहाँ हम पहुँचे 5:30 बजे, 6 बजे तक पहुँचे थे। तो रास्ते में हमें पता चल गया था आगे जिधर हम जा रहे थे हाइल, उधर ट्रांसफ़र हुई थी हमारी इधर रियाज से। तो उन्होंने कहा तशीरा नहीं बना या कोई भी मसला था, तो उन्होंने कहा इन्हें वापस जिधर से आप लेकर आए रियाज उधर ही कैंप में ले जाए। तो वापस हमें फिर ले आए थे। रात बहुत ज़्यादा हो गई थी, इस वजह से मैं वीडियो और शूट नहीं कर सका, मोबाइल भी बंद हो गया था मेरा। तो ये सामान हमारा अभी पहुंचा है, ये गाड़ी से हम लेकर आए हैं। तो बहुत रात भी हो गई थी, इस वजह से फिर वीडियो और शूट मैं नहीं कर सका कोई। जिस तरह हम पहुंचे हैं सारा जितना हो सका था मुझसे मैंने किया है। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को आप लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें कि ताकि हर वीडियो आप तक पहुंच सके। मुझे आपकी बहुत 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 ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है, आपने मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट करना है। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।